इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ आपके जॉइंट से बार बार पॉपिंग या क्रैकिंग साउंड आता है। जैसे ही आप अपने नीज़ को या अपनी उंगलियों को बैंड करते हैं या स्ट्रेच करते हैं, आपको एक क्रक सी आवाज़ आती है। तो इसका रीज़न आपके जॉइंट्स के अंदर साइनोवियल फ्लूइड होता है और उसमें कुछ बबल्स बन जाते हैं, जिसकी वजह से जैसे हम उसको अपने जॉइंट को बैंड करते हैं तो उसमें से वो बबल बर्स्ट हो जाते हैं। ये बबल ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड की होते हैं। दूसरी वजह है जॉइंट लुब्रिकेशन। जॉइंट्स के दरमियान में एक तरह का साइनोवियल फ्लूइड होता है जो दोनों बोन्स को आपस में टकराने से बचाता है। वहाँ पर फ्रिक्शन होती है जिससे आपके जॉइंट के अंदर जो फ्लूइड है वो कम होता चला जाता है। और इसकी एक रीज़न ये हो सकती है कि अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ हो, जिसकी वजह से आपको नीज़ में पेन आता है उठने बैठने में। कभी कभार बहुत देर तक एक ही पोजीशन में बैठे रहते हैं और जैसे ही स्ट्रेट होते हैं या स्ट्रेच करते हैं तो आपको क्रक साउंड आता है, फिर से वो जॉइंट अपनी जगह पर आ जाता है। आखिरी और इम्पॉर्टेंट वजह, जैसे ही हमारी एज बढ़ती है तो हमारे जॉइंट्स के अंदर वियर एंड टियर होना शुरू हो जाता है, जिससे जो नेचुरल लुब्रिकेंट है जॉइंट्स के अंदर फ्लूइड वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता है और जिससे हमारे जॉइंट में क्रैकिंग साउंड होता है। वैसे क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड आना बहुत हार्मलेस और टेम्पररी है, लेकिन अगर आपको पेन करे या स्वेलिंग आए या फिर आपकी लिमिटेशन हो जाए आपकी मूवमेंट, तो फिर आपने किसी कंसल्टेंट फिजियोथेरेपिस्ट को दिखाना है, जिससे आपका प्रॉपर इलाज होगा। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो नीचे सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर दें। मैं आप लोगों के लिए छोटी वीडियोस बनाती हूँ ताकि आप लोग की जॉइंट से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम्स है वो दूर हो सकें।